हेलो फ्रेंड्स, रेनू किचन कानपुर में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके लिए लाई हूँ कफ खांसी जुकाम को दूर करने की होममेड रेमेडी। इसे आप अपने किचन में रखी हुई सामग्री से आसानी से बना सकते हैं। आइए बनाते हैं। इसको बनाने के लिए 1 चम्मच घी लेंगे। घी गाय का ही होना चाहिए, ध्यान रखिएगा, क्योंकि ये कफ नाशक होता है, इससे कफ बहुत जल्दी निकलता है। अब हम इसमें 50 ग्राम गुड़ डालेंगे। गुड़ को क्रश कर लीजिएगा। गुड़ को हम मेल्ट होने तक पकाएंगे। गुड़ मेल्ट हो गया है। अब हम इसमें आधा चम्मच हल्दी डालेंगे, आधा चम्मच काली मिर्च डालेंगे, 1 चुटकी सेंधा नमक डालेंगे, आधा चम्मच सौंठ डालेंगे। अगर आपके पास सौंठ नहीं है तो आप अदरक डाल लीजिए। 2 लौंग लिए कूट के डालेंगे। अब गैस ऑफ कर देंगे और इसको ऐसे ही पकाएंगे। गुड़ को ज्यादा नहीं पकाएंगे, नहीं तो टाइट हो जाएगा। गुड़ को थोड़ा ठंडा कर लेंगे, इसे गोले बनाते समय हमारे हाथ जले नहीं। थोड़ा सा हाथ में घी लगा लेंगे। अब हम इसके छोटे छोटे गोले बना लेंगे। लीजिए, हमने छोटी छोटी गोलियां तैयार कर ली हैं। इसे आप दिन में 2 बार ले सकते हैं। इस गोली को चूस के खाना है। गोली लेने के बाद आपको आधे घंटे तक पानी का सेवन नहीं करना है। इस वीडियो को परिवार और दोस्तों के साथ शेयर करें। हमारे चैनल रेनू किचन कानपुर को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।